भाई लोग, वेलकम बैक टू अवर न्यू व्लॉग। आज मैं धो रहा हूँ अपनी गाड़ी। नानी क्या है तो भाई कंटेंट मैं धो रहा हूँ गाड़ी। आए पहले सर्फ का पानी बनाते। अबे सर्फ का पानी नहीं बनता, पहले पानी डलता है बेवकूफ। सर्फ का पानी। अबे पाइप लगाइए। हाँ ये पाइप लगाओ, बोलो पाइप लगा। तो ऐसे पानी अबे पाइप लगा। पाइप लगाओ तो और भी बन गया। वो भी बन गया। क्या कर रहा है भाई ये भी है ना। भैया सर्फ वाला को। अरे भाई जल्दी मम्मा ने मना करा है भैया। पैर दो मेरे। बस पैर पे पानी दो। मम्मा भैया गंदगी कर रहे हैं यहाँ पे। तो खुद ही ने तो बोला पाँव पे पानी डाल। इधर मारो इधर। फ्रंट से देखो कितने गंदे हो रहे हैं। ये अपनी बिल्लियों की प्लेट उठा लो। हटाई दो दी नीचे रखो। लात मार के फेंक दे, लात मार के। सर वहाँ से उठा कर पूरा। चलो बंद करो, बंद करो। Stop. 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 हाँ तो जी भाई लोग आए हो, आपने लोग देखा है। मैंने गाड़ी साफ करी है। मैंने खोला सर्विस स्टेशन। गाड़ी चेक करें, रिजल्ट उसका चेक करें कैसे चमक के बाहर है। माशाल्लाह चेक करें। फोन आफ्टर आप चेक कर सकते हैं। इसी चमक के बाहर है। कैसी चमकी है? चमकी है ना एकदम लाजवाब, फर्स्ट क्लास। चक्कर था। तो भाई ये था आज का व्लॉग। आई होप आपने आज के व्लॉग एंजॉय किया तो लाइक करें, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो व्लॉग चैलेंज में। भाई को दीजिए इजाज़त, दुआ में याद रखें। अस्सलाम।